तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं WFE5 इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव की। इस रेलवे इंजन पर 2 लाल पट्टी होती हैं और ये दिखने में सफ़ेद कलर का होता है और इसकी कीमत 8 करोड़ रुपए है। हाँ तो गाइस अब बात करते हैं WAG9 की। ये हरे रंग का होता है और खूब मालगाड़ी खींचता है। इसकी कीमत है 15 करोड़ रुपए। गाइस अब बात करते हैं WFE7 की। गाइस ये देखने में सफ़ेद रंग का होता है, इस पर एक लाल पट्टी होती है और ये एक्सप्रेस ट्रेनों में खूब इस्तेमाल किया जाता है। गाइस इसकी कीमत है 12 से 13 करोड़ रुपए। अब बात करते हैं गाइस सबसे लेटेस्ट और पावरफुल इंजन की। तो गाइस ये है WAG12। ये देखने में नीला है और इसकी कीमत 20 से 25 करोड़ रुपए है।